मौसम चेंज हो रहा है, ऐसे में बच्चों से लेकर बड़ों तक में सबसे ज़्यादा खांसी जुकाम की समस्या सामने आ रही है। आज मैं आपके साथ दो तरह के ड्रिंक की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसमें एक है इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक और दूसरा है काढ़ा। अगर आप इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक को लेंगे तो आपको इस तरह की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा, और अगर आपको खांसी जुकाम हो गया है तो आप इस काढ़े का यूज़ करें, इससे आपको काफ़ी हद तक रिलीफ मिलेगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में लेते हैं 4 कप पानी। इसे बनाने के लिए मैंने लिया एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, 8-10 काली मिर्च, 4 लौंग, काफ़ी सारी तुलसी के पत्ते, ये मैंने 8-10 तुलसी के पत्ते लिए हैं, एक अदरक का टुकड़ा, एक दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ा सा गुड़। सबसे पहले गुड़ को साइड में करते हैं और सारी चीज़ों को क्रश कर लेते हैं। मम्मा क्या कर रहे हो? बेटा मैं क्रश कर रही हूँ इसे। मेरे को भी करना है। नहीं हो गया बेटा, सब कुछ अच्छे से क्रश हो गया है। इसे पानी में ऐड करते हैं। इसमें ऐड करते हैं 1/4 चम्मच हल्दी का पाउडर, इसे तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये रिड्यूस होकर हाफ ना हो जाए। इसे 10 to 15 मिनट्स के लिए बॉईल होने देंगे। इसे बॉईल होते होते 10 मिनट्स हो गया है, इसे 5 मिनट के लिए और बॉईल करते हैं। फिफ्टीन मिनट्स हो गया है, ये काफ़ी अच्छे से बॉईल हो गया है, रिड्यूस भी हो गया है हाफ। तो इसे स्ट्रेन कर लेते हैं। सबसे पहले हम रेडी करें इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक को, तो चलिए इसे स्ट्रेन करते हैं। इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक को हल्का सा ठंडा होने देते हैं। बची हुई पानी में गुड़ को ऐड करते हैं और इसमें एक अच्छा सा बॉईल आने देते हैं। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देते हैं। ये हल्का ठंडा हो गया है, इसमें ऐड करते हैं 1 चम्मच नींबू का रस, इसमें जाएगा 1 चम्मच शहद। इसे मिक्स कर लेते हैं। इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बिल्कुल रेडी है। आप इसे मॉर्निंग टी की जगह लें, ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग रखेगी। और हमारा काढ़ा भी बिल्कुल रेडी हो गया है, इसे भी स्ट्रेन कर लेते हैं। जब भी आपको खांसी जुकाम जैसा फील हो, आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत रिलीफ देगा। तो आज का हमारा इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक और काढ़ा बिल्कुल रेडी है। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियोज़ मिलती रहेंगी।